बकरी पालन का सबसे अहम बिंदु जिस पर निर्भर करता है बकरी पालक का सफल या असफल होना, और बकरी पालन को सफल बना के इससे अच्छा प्रॉफिट जनरेट करने के लिए सबसे ज़्यादा लागत और समझ जिस चीज़ में लगती है वो है पशुओं की खुराक। अक्सर नया पशुपालक जोश और शौक में इतना खर्च कर देता है कि उसकी लागत ही नहीं निकल पाती, और कहीं ऑनलाइन ट्रेनरों के चक्कर में आके इतना बचा लेता है कि पशु बीमार पड़ने लगता है। पशु से साल भर बाद भी कोई रिजल्ट नहीं मिलता। स्टॉल फीड के ऊपर पशुओं को जो भी खुराक दें उसमें वैरायटी रखें। हम अपने दाना मिश्रण में 10 से 12 चीज़ें मिलाते हैं जिससे पशुओं की न्यूट्रिशनल रिक्वायरमेंट पूरी हो, साथ पशुओं का मन लगा रहे, अलग अलग जायका मिलता